ब्लॉग में देर से स्वागत है। अभी हम हैं मेहंदीपुर जा रहे हैं गिरन टायर सर्विस की दुकान में काम करने। देखिए टायर भी है 205 R16 कॉन्टिनेंटल कार का टायर है, रेडियल टायर। आ गए हैं मेहंदीपुर अड्डा। यहाँ पर ट्रैक्टर एजेंसी भी है। देखिए आज खुल गए महिंद्रा। इधर आ जाते हैं मैसी। ट्रैक्टर आप सभी को चाहिए पुराने मिल जाएंगे कबूतरा एजेंसी में, हाईवे के बगल में जस्ट। इधर को चल जाते हैं अमृतसर, फगवाड़ा पकड़ा। इधर चंडीगढ़ से आते हैं और ये नवांशहर सीधा रास्ता जाता है। देखिए हाईवे का ब्रिज नवांशहर से। आजा बुलेट एजेंसी भी है। ट्रक क्रेन किराए पे चाहिए तो उपलब्ध है गौरव की क्रेन। अपोलो टायर। यहाँ पर चाय बनता है। ग्रैंड टायर सर्विस की दुकान में सभी कंपनी का टायर उपलब्ध है। आप सभी आने का प्रयास करें, सस्ते दामों में मिलेगा टायर। गढ़शंकर रोड नवांशहर में एग्री स्टार। यहाँ पर रिम भी तैयार होते हैं। पकड़ा टायर (12.18) BKT कंपनी के टायर है। टायर साइज अभी हम दिखाएंगे। 12.18 16 टायर। यहाँ पर ट्रक टायर, ट्रैक्टर टायर सस्ते दामों में मिलता है सभी कंपनी का टायर। ये है टायर 710 नंबर। अभी माल निकल रहा है बाहर। 320/85 R24 लाइन्स कंपनी का टायर है। ट्रैक्टर का आगे वाला फ्रंट टायर। अब आएगा 710 नंबर टायर बाहर। देखिए बड़े भाई लेकर आएंगे। 710 नंबर टायर है। देखिए ट्रैक्टर आप पहुँचे हैं यहाँ पे टायर डलाने के लिए न्यू हॉलैंड। और ये टायर साइज है 540 नंबर। हकीकत में जो कुछ लिखे हैं हम दिखा रहे हैं। एग्रीफ्लेक्स अलायंस VF 710/60 R30 और टायर साइज।
480 70 28 24 सॉरी। ट्रक टायर भी उपलब्ध है यहाँ। ट्रॉली टायर चाहिए आपसे तो आने का प्रयास करें गिरीन टायर सर्विस के दुकान में। सस्ते दाम में मिलता है सभी कंपनी का टायर।